ਕਾਊਸਸ ਅਤੇ ਅਵਾਰਾ ਪਸ਼ੂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਘਰ ਪਾਜਪਾ ਦੇ ਨੈਸ਼ਨਲ ਉਪ ਪ੍ਰਧਾਨ ਅਵਿਨਾਸ਼ ਰੈ ਖੰਨਾ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਪ੍ਰੈਸ ਸਵਾਰਤਾ ਕੀਤੀ ਗਈ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਊਸਸ ਅਤੇ ਅਵਾਰਾ ਪਸ਼ੂਆਂ ਦੀ ਸੰਭਾਲ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਆਰਟੀਆਈ ਦੁਆਰਾ ਜਾਣਕਾਰੀ ਵੀ ਮੰਗੀ ਸੀ ਜੋ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੁਆਰਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ ਮੌਕੇ ਮੈਂਬਰ ਹਿਊਮਨ ਰਾਈਟਸ ਕਮਿਸ਼ਨ ਅਵਿਨਾਸ਼ ਕੋਰ ਵੈਦ ਨੂੰ ਇੱਕ ਪੱਤਰ ਵੀ ਦਿੱਤਾ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਵਾਰਾ ਪਸ਼ੂਆਂ ਦੀ ਸੰਭਾਲ ਦੇ ਲਈ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਕੋਈ ਚੰਗਾ ਉਪਰਾਲਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ यहाँ पर बुलाया गया है कि बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट इशू जिसके बारे में मैंने पहले भी जब राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट के नीचे सरकार से ये पूछा था कि जो ये गौ धन सड़कों के ऊपर घूम रहा है इनके लिए काओ सेस आप इकट्ठा करते हो तो वो काओ सेस कहाँ जाता है कहाँ खर्च होता है तो आपने बहुत अच्छे ढंग से उसको जनता के बीच में रखा था आज अगला स्टेप जो है वो मैंने लिया है कि पर्सनली ह्यूमन राइट कमीशन के मेंबर को मैंने यहाँ रेस्ट हाउस में उनसे बात कर कर उनको वो आए यहाँ उन्होंने एक पटिशन जो मैंने दायर की है जिसमें चीफ सेक्रेटरी पंजाब लोकल बॉडी सेक्रेटरी और एनिमल हजबेंड सेक्रेटरी सभी डीसीज़ सभी एस एस पीज उनको पार्टी बनाया गया है इसलिए बनाया गया है क्योंकि पिछली सरकार ने एक डिप्टी कमिश्नर के अंतर्गत एक कमेटी बनाई थी जिस कमेटी में कम से कम दस आ, सरकारी मुला, आ, अफसर थे जिनमें म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का रिप्रेजेंटेटिव, एडिशनल डीसी, सीनियर स्टूडेंट पुलिस डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट एंड पंचायत अफसर डिप्टी डायरेक्टर पशु पशुपालन डिप्टी डायरेक्टर डेयरी विकास जिला जंगलात अफसर जिले में पड़ रहे सभी तहसीलों के एस और पशु के इलाज के आ, के लिए दस ऐसे लोगों को शामिल करने के लिए कमेटी बनाई गई थी और उसमें कहा गया था कि कम से कम जो सभी ज़िले हैं उनमें 25 एकड़ जगह लेकर एक कैटल पॉन्ड जो है वो बनाया जाएगा और कैटल पॉन्ड की देखभाल जो कमेटी करेगी और उसका संचालन उसके पैसे खर्चने के लिए जो है जो काउस इकट्ठा होगा उसमें से खर्चा होगा और पंजाब में कम से कम चार के करीब गौशाले हैं लेकिन ये भी स्कैटर नहीं कर पा रही कि इतने सारे पशुधन को वहाँ रखा जाए आज हम देखते हैं रोज़ एक्सीडेंट होते हैं हम देखते हैं किसानों की फसलें खराब होती हैं कंडी के बहुत से किसानों ने अपनी खेती करना छोड़ दिया है और एक्सीडेंट जो हो रहे हैं उसके कारण कई परिवार जो है वो बर्बाद हो चुके हैं तो मेरा ह्यूमन राइट कमीशन से आग्रह था कि आप इसका गवर्नेंस लीजिए और सरकार से पूछिए कि जो जो कानून बने हैं उनकी इम्प्लीमेंटेशन क्यों नहीं हो रही कितना पशुधन है जो सड़कों के ऊपर घूम रहा है और जो कैटल पाउंड बने हैं उसमें हम कितने पशुओं को गाँव को गौवंश को रख सकते हैं और जो गाँव से इकट्ठा हो रहा है उसकी डिस्ट्रीब्यूशन का क्या सिस्टम बना है इन सभी क्वैरीज़ को लेकर मैंने ये पटिशन दायर की है और आशा करता हूँ कि कमीशन जो है वो इसका कॉनी लेके जब सरकार से इस बात के लिए पूछेगा तो बहुत से जो घटनाएं हो रही हैं उनके भी निकेल डाली जा सकेगी और जो पशुधन इसके ऊपर घूम रहा है सड़कों के ऊपर वो भी गौशाला में जाएगा और जो चार सौ बहत्तर गौशालाएँ चल रही हैं उनको भी सरकार जो गौसेज का हिस्सा है वो देगी ताकि वो आराम से अपनी गौशाला को चला सकें इस गौधन को बचाने के लिए मैं आपका भी धन्यवाद करता हूँ कि आप भी जो है एक मुहिम लेकर इसके ऊपर चल हैं दूसरी बात जो पुलिस की बात है उसमें काओ का स्मगलिंग ना हो उनके लोग पटाई ना करें उनको जख्मी ना करें उसके लिए भी एक सेल बना था काओ प्रोटेक्शन सेल उसका डिस्ट्रिक्ट में एसपी उसको हेड करता था और डीएसपी सपोर्ट करता था वो भी बहुत जगह नहीं हुआ मेरा आग्रह है सरकार से भी और थ्रू कमीशन भी कि आप इन कमेटियों की मीटिंग करें और जो सेल बनाए हैं वो सेल एक्टिव करें और काओ सेस जो है उसका प्रॉपर डिस्ट्रीब्यूशन करें जो पॉन्ड है उन पॉड्स को आप प्रॉपर रेगुलरी एक्टिवेट करें जो खन्ना जी ने आपको दिया मैम उसके बारे में आप क्या कर रहे हैं मैं अविनाश पर ਤੇ ਰਿਗਾਰਡਿੰਗ ਮੈਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਆ ਪਸ਼ੂਆਂ ਦੇ ਆਵਾਰਾ ਪਸ਼ੂਆਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜਿਹੜਾ ਐਮੈਮੋਰੰਡਮ ਪੱਤਰ ਗਿਆ ਹੈ ਨਾ ਸ਼੍ਰੀ ਖੰਨਾ ਜੀ ਵੱਲੋਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਆਵਾਰਾ ਪਸ਼ੂ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਦੇਖ ਦੇਖ ਸੰਭਾਲ ਦੇ ਲਈ ਜੋ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੀ ਰੂਲਿੰਗਸ ਹੈ ਈਮੇਨ ਹੈ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਕਿ ਇਹਦੇ ਤੇ ਐਕਸ਼ਨ ਲਿਆ ਜਾਵੇ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਆਵਾਰਾ ਪਸ਼ੂਆਂ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਸੌਲਟ ਆਊਟ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਵੱਲੋਂ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਨੂੰ ਐਮੈਮੋਰੰਡਮ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਮੈਮ ਜਿਹੜਾ ਗੌਸਸ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਰਟੀਆਈ ਵੀ ਪਾਈ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਜੇ ਕੀਤੇ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕਮਿਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਦੋਂ ਤੱਕ ਇਹਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਅਮਲੀ ਰੂਪ ਲਿਆਉਗੇ ਮੋਸਟਲੀ ਹੁਣ ਵਰਕਿੰਗ ਦੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ ਇਹ ਮੈਂ ਕੱਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਮੋਸਟ ਪ੍ਰੋਬਬਲੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦੇ ਤੇ ਐਕਸ਼ਨ ਲਿਆ ਜਾਵੇਗਾ ਨੋਟਿਸ ਹੋਏਗਾ ਸਾਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਨਸਰਨ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੂੰ ਨੋਟਿਸ ਹੋ ਕੇ ਤੇ ਉਸ ਬਾਰੇ ਰਿਪੋਰਟ ਮੰਗੀ ਜਾਏਗੀ ਨਾ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਤੋਂ ਦਰਜਿਤ ਅਜਨੂਹਾ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਐਸਐਮਜ਼ੈਡ ਨਿਊਜ਼